दोस्तों, वृद्धावस्था में बहुत से लोगों का ये शिकायत आता है कि उनके कानों से झिंगुर की आवाज आते रहता है। तो अगर वृद्धावस्था में कानों से झिंगुर की आवाज आता रहे तो होम्योपैथिक मेडिसिन चिनिनम सल्फ 200 सुबह शाम 4-4 बूंद लगातार कुछ दिनों तक देते रहने से उनका ये झिंगुर जैसा जो आवाज आता है वो आना बंद हो जाता है।